अबे ये क्या कर रहा है स्कूल में? जहाँ पे कॉपी कलम और दिमाग का टाका भिड़ाना चाहिए वहां पे साला खुद का टाका भिड़ा रहा है। साला ये सही है? आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? मोदी जी ये सब का बस चले ना तो स्कूल में कच्चा बादाम करना स्टार्ट कर देगी। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।